हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ शेजुती और आज मैं बनाने जा रही हूँ चीरना का कटलेट। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो फिर लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा मेरे ये रेसिपी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चीरना कटलेट बनाने के लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स हमको चाहिए वो है 50 ग्राम्स ऑफ चीरना, बॉयल किया हुआ पोटैटो काट करके रखा हुआ है यहाँ पर, और ये है छोले का सत्तू, बिस्कुट का गूढ़ा, अंडा, रिफाइंड ऑयल, पिसा हुआ ऑनियन, पिसा हुआ गार्लिक, पिसा हुआ जिंजर, शुगर, सॉल्ट, कश्मीरी मिर्च पाउडर।